और ये पूरा हाथ सुन है और ये पेन है इस तरफ में जो है ना मेरा बाजू नहीं जाता, गर्दन नहीं जाती। ना इस तरफ। अल्लाह अकबर। इसका अब बेहतर हुई है। हाँ, दर्द बेहतर है कि हाँ नहीं? जी, दर्द का भी फर्क पड़ा है। ठीक है। हम भाई ये पूरी बाजू है, ये उंगली तक ये सुन है, इस टाइम ये हैंड में सुइयां चुभ रही हैं ठीक है। और ये पूरा हाथ सुन है और ये पेन है इस तरफ में जो है ना मेरा बाजू नहीं जाता, गर्दन नहीं जाती। ना इस तरफ नहीं और ये वही वाली इंजरी है जो हमें पहले हुई जाती। थी जी बिल्कुल, 3 साल रेसलिंग में। जी बिल्कुल। ठीक है। सबसे पहले राइट वाला बाजू दिखाएं, इधर मुक्का बनाएं, पावर रखनी, नीचे नहीं जाने देना, ताकत रखनी है। 1 2 3 ताकत। लेफ्ट वाला रखें, इधर ताकत रखनी, नीचे नहीं जाने देना। 1 2 3 ताकत। इसमें दर्द है? नहीं, दर्द नहीं दर्द नहीं है इसमें, है, सुन है। लेकिन फिर पावर रखें, ताकत। 1 2 3। लेकिन इसकी पावर उससे उसके निस्बत थोड़ी सी कम है, फिर भी दर्द नहीं है, ये अच्छा है। इसको मैं अंदर को रोटेट करूंगा, अंदर नहीं जाने देना, ताकत रखनी है। ठीक है। पावर रखें, ये कमजोर है काफी, पावर रखें। दर्द भी है ज्वाइंट में। ठीक है, इसको करें जरा, अंदर नहीं जाने देना, ताकत रखनी। देखा, ये काफी मजबूत है, और इसको अंदर रोटेट करते हुए दर्द भी हो रही है। जी। ठीक हो गया। गर्दन इस तरफ लेके जाए। अब इसको ऐसे रखें, अंदर नहीं जाने देना, पावर रखनी है। अब दर्द पहले जितनी है, कम है, ज़्यादा है? अब इस ज्वाइंट में दर्द हो रही ठीक है। और यहाँ वाली जो दर्द है वो कम है, ज़्यादा है, है जी, कितनी है? दर्द अभी नहीं हो फिर रखें। अच्छा, जब मैं अभी गर्दन इस तरफ कर रहा हूँ ना, रही। जी तो इधर दर्द कम हो जाती है, यानी कि इसमें पावर बढ़ जाती है। बिल्कुल। लेकिन जैसे गर्दन इधर होती है, जी तो अब दर्द हमें ज़्यादा हो जाएगी। ऐसे रखें, नीचे नहीं जाने देना। अब कमज़ोर हो गया बाजू। बिल्कुल। इसका मतलब ये है कि इधर से हमें नस दबी हुई है, जिसकी वजह से नीचे सुनपन आता है। जी बिल्कुल। उल्टा लेते हैं ज़रा। सबसे पहले जी हम आपके थोरैसिक स्पाइन को एडजस्ट करेंगे। सांस बाहर, ठीक है। गर्दन रिलैक्स्ड, बिल्कुल नरम। ठीक है। चेहरा बिल्कुल रिलैक्स्ड। इसको मैं अपनी तरफ पुल करूंगा, ठीक है। गर्दन बिल्कुल रिलैक्स, हाथ पेट पे, ये दांत जोड़ लेंगे आपस में, बिल्कुल रिलैक्स, गर्दन रिलैक्स, ढीली छोड़। अल्लाह अकबर। इसका खिंचाव कहाँ तक आया? कमर तक, नीचे हिप अच्छा, तक। बाजू में तो नहीं खिंचा हुआ है? हल्का सा। बिल्कुल ढीला। ये बाजू इधर रखें, मुक्का बनाए, ताकत रखनी, नीचे नहीं जाने देना। ठीक है, कोनी बिल्कुल सीधी, ऐसे, ताकत रखनी, नीचे नहीं जाने देना। ठीक है, वो वाला बाजू दिखाएं, कोनी, नीचे नहीं जाने देना। ये देखें, ये मजबूत है, इसमें काफ़ी पावर है बाजू में। ये वीक है, करें, नीचे नहीं जाने देना। ये वीक है, हाथ पेट पे रखें। अच्छा जी, बिल्कुल गर्दन ये नरम। दर्द पेन शुरू हो गई इस तरह गर्दन करते साथ ही। बाजू में? हाँ जी, गर्दन में भी और पूरे बाजू में। बिल्कुल ढीला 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 ढीला, बिल्कुल नरम, कंधे नरम, बिल्कुल रिलैक्स्ड। ये बाजू दिखाएंगे, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल नरम, छोड़ दें। अच्छा, इस बाजू को पीछे की तरफ लेके जाएंगे, ढीला, फिर ढीला, फिर ढीला, फिर ढीला, फिर ढीला, फिर ढीला, फिर ये, फिर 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 आगे लेके आएंगे। ठीक है, पीछे लेके जाएंगे। ठीक है, बाजू को ऐसे लेके जाएंगे, कोनी सीधी रहेगी, ये ऐसे नीचे जाएगा, लेके जाएं, ये, गर्दन का जोर ना लगे, चलें, यानी कि सिर्फ ये करना है, कंधे से ये, हाँ, है, कोनी सीधी, ये, मुक्का बना लें, कोनी ना मुड़े, सिर्फ ये, सिर्फ इतना, ये,
ढीला, खींचे, ये कोनी सीधी रहेगी, ये ये ढीला, नीचे हो जाएंगे, बिल्कुल रिलैक्स, सांस बाहर निकालेंगे, बस फिर से, फिर से, पीछे को लेके जाएंगे, फिर ठीक है, इधर को लेके आएंगे, करें, इधर रखें, मैं अंदर को लेके जाऊंगा, हमने जाने नहीं देना, जोर रखें, ठीक है, जोर रखें, जोर रखें, ये ऊपर नहीं दर्द हो रही, ये इस जॉइंट में दर्द की वजह से बात इधर आ रही है। इधर रखें, मैं अंदर को भेजूंगा, अंदर ही जाएगा, ठीक है, नीचे नहीं जाने देना, अंदर नहीं जाने देना, अंदर नहीं जाने देना, उस तरफ करवट लेंगे, ये हाथ सर के नीचे, ये लाइट देखना, लाइट सही है, सीधा लेटेंगे, सांस बाहर निकालें नाक से, फिर से नाक से, चलें, हाथ इधर रखें, इधर मुक्का बनाएं, नीचे नहीं जाने देना, पावर रखनी है, ये पावर बेहतर है फिलहाल, हाँ जी, ये हाथ भी पहले सुन था, अब ये हाथ भी सुन थोड़ा सा कम हो गया, ये 3 उंगलियां भी ऊपर वाली रिलैक्स हो गई है, लेकिन ये 2 उंगलियां भी सुननी है। अभी 3 उंगलियां सुनपन कम है, आखिरी 2 उंगलियों में हाँ सुनपन, जी, इधर है पहले पावर भी बेहतर है फिलहाल, जी, पावर भी ठीक हुई है। ठीक है, पावर ठीक है, बैठेंगे ज़रा, ओ ये बाजू पूरा ऊपर उठाएं, कोनी सीधी, एल्बो ढीला, ये करंट आया इसमें, हाँ जी, ढीला, कोनी बिल्कुल सीधी, ये कोनी में दर्द है। आम बाहर तो नहीं लगे थे, हाँ जी, ये तब की दर्द है मेरी कोनी में। बाजू बाहर, मुक्का बनाए, नीचे नहीं जाने देना, ताकत, बेहतर, इसको इधर अंदर नहीं जाने देना, ताकत रखनी है, ताकत, पावर काफ़ी बेहतर है इसकी, अब बेहतर हुई है। हाँ, दर्द बेहतर है कि हाँ नहीं? जी, दर्द का भी फर्क पड़ा है। ठीक है, अच्छा, ये जो एडजस्ट किया ना फिलहाल, अब जी। चूंकि ये मसल्स को मैंने एक्टिव किया है, जी। जिसकी वजह से दर्द कम हो गई, जी। और ये वो वाले मसल है जिसकी कमजोरी की वजह से हमें नीचे आती है, ये हमें जो इंजरी हुई थी पहले, जी जी ये विप्लैश इंजरी थी, कि नर्व सारी हमारी उसकी वजह से कंप्रोमाइज थी। अब जो आपको साथ कुछ वर्जिशें बताएंगे वो आप करेंगे, उससे आपकी तबीयत ठीक हो जाएगी, इंशाल्लाह। ठीक हो गया ना।